तो दोस्तों हम निकल चुके हैं अगले सफ़र की ओर, जिसका नाम है डरंग वाटरफॉल, जो कि गुलमार्ग के पास में ही है। डरंग वाटरफॉल जाने के लिए आप एटीवी राइड चूज़ कर सकते हो। ये आपके सफ़र को और ज़्यादा रोमांचित कर देगा। ऐसा वाटरफॉल पहले शायद ही आपने कभी देखा होगा, जो कम्प्लीटली बर्फ़ से जमी हुई है, बर्फ़ ढकी हुई है। आपको ऐसा लगेगा जैसे ये पूरा वाटरफॉल जम गया है और यहाँ पे ऐसे पानी बह रही है। जब आप यहाँ से वापस लौट रहे हो, तब आप मेन सड़क की बजाय गांव की सड़क चूज़ कर सकते हो, जिसमें आपको गांव का भी नज़ारा देखने को मिल जाएगा और बेहद ही मज़ा आएगा।